तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? होप सब अच्छे ही होंगे। आज हम देखने वाले हैं गोरिल्ला ट्राइपॉड का अनबॉक्सिंग का रिव्यू। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना। ये मेरी पहली वीडियो अनबॉक्सिंग की। चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए, जैसे आप देख रहे हैं नॉर्मल सा पैकेट है अमेजोन की तरफ से। चलो इसमें से दिखाते हैं जादू का पिटारा। ये हमारा ब्रांडिंग है यंत्रालय स्कूल ऑफ गैजेट्स। मेरा यंत्रालय का इंपोर्ट फ्रॉम मार्केट में ई रैंक एसेसरीज। चलिए हम इस बॉक्स को खोल लेते हैं पहले। बॉक्स के अंदर इसके अंदर पैकेट में देखते हैं क्या क्या है। पैकेट को भी खोल दिया जाए। वैसे तो काफ़ी भारी है, देखते हैं। ऐसा आप लोग को कम पैसे में अगर चाहिए तो ये प्रोडक्ट अच्छा ही है। रिव्यू भी अच्छे थे इसके अमेजोन पे। मैं लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप लोग चेकआउट कर लेना। इसका एमआरपी वैसे 799 है। इसका बेसिक सा कुछ मोबाइल हैंडल जिसमें मोबाइल लगा के रिकॉर्डिंग करते हैं। दोनों साइड दिया इसका पिन लगाने का। आप हॉरिजॉन्टल भी लगा सकते हैं मोबाइल एंड वर्टिकली भी लगा सकते हैं। ये अपना वो 360 डिग्री घूमता है ना, वो जिसमें मोबाइल अटैच होता है ऊपर। काफ़ी अच्छा है, भारी भी है थोड़ा, मतलब स्टेबलेशन अच्छा आएगा मोबाइल रिकॉर्डिंग करते हुए। कोई भी नॉर्मल सा फ़ोन हो मतलब फील नहीं हुआ हमारा ट्राइपॉड है। ये रहे कुछ इक्विपमेंट, इसके 4 इक्विपमेंट है, आप देख लीजिए। जैसे कि मैंने पहले बताया था आपको कि कैसे मोबाइल अटैच करते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ये मोबाइल का स्क्रीन है 5.7 समथिंग 6, इसलिए अटैच हो गया उसके अंदर। अटैच होने के बाद कुछ ऐसा लगता है, ये देख लीजिए आप लोग। लुक तो बहुत अच्छा है। उसके अंदर रेड वाला दिया है ना, वो बहुत अच्छा लगता है देखने में। ये हमने कुछ बाहर का व्यू लिया है ट्राइपॉड से स्टेबलेशन के लिए। देखते हैं कैसे वीडियो आता है। स्टेबलेशन तो ठीक ठाक है। अभी नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा तो मैं आपको दिखाऊंगा जरूर स्टेबलेशन कैसे है इसका। और ये देख लीजिए 360 भी मूव होता है, होल्डर है।